हेयर ड्रायर जो हमें 3 सेटिंग्स के साथ मिलता है, और इसे भी मुझे 2 ईयर्स से ज़्यादा इस्तेमाल करते हुए टाइम हो गया। और अभी जैसा कि सर्दियों का टाइम चल रहा है, ये इस टाइप से फोल्डेबल होता है, और ये भी काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली है और काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल फ्रेंडली है। आप इसे भी कहीं भी ले जा सकते हैं। इसलिए जो इसकी वायर है उसके अंदर अटैच हो जाती है, आप इस टाइप से कर दीजिए तो काफ़ी अटकती नहीं है। आप देखिए कितने छोटे, बट इसकी जो वायर है उस वायर से छोटी है थोड़ी सी, तो बस इसे इस टाइप से फोल्ड करके आप कहीं भी रख सकते हैं, बैक में यूजली। सो बस है। और कई बार आपको डर लगता है, स्टार्टिंग में मुझे काफ़ी डर लगता है इसे ओपन करने में कि कहीं टूट ना जाए, बट इस टाइप से होती है और आप ऐसे कर सकते हैं। और यहाँ से प्रेस करके आप बालों को सुखा सकते हैं। और सर्दियों का टाइम में आपको हेयर वॉश करना जरूरी रहता है, क्योंकि क्या कहते हैं, अगर ज़्यादा दिन हम हेयर वॉश नहीं करते हैं तो डैंड्रफ वगैरह का इशू हो जाता है। तो इसीलिए ये जो मशीन है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, जैसे कि मैं बार बार बोल रही हूँ। और मुझे इसका कलर भी काफ़ी पसंद है, क्योंकि मैंने परचेज किया था, मैंने अपनी पसंद से परचेज किया था। तो इसके अंदर हमें 3 सेटिंग्स मिलती है, मैं एक बार आपको दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, आपके लिए मैं न्यू वीडियो लेकर आई हूँ हेयर ड्रायर की। आप होप आपको ये पसंद आएगी। क्या है, हमें हमेशा जो भी ब्लोअर है उसे अपने बालों से थोड़ा सा दूर रखना चाहिए, और जो हमारे स्कैल्प है स्कैल्प से भी दूर रखना चाहिए, वरना हमें जो हेयर फॉल की प्रॉब्लम है वो ज़्यादा हो सकती है। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसे अपने हेयर से कितना दूर रख रही हूँ। और इसका जो डेमो है वो मैंने आगे दिखा रखा है। यहाँ पे सिर्फ मैं आपको इसका ब्लोअर दिखा रही हूँ कि ये बालों को कितनी तेज़ ब्लो कर लेता है। और बाल वैसे मेरे ऑलरेडी सूखे हुए हैं, कहीं आप कमेंट बॉक्स में बोलें कि आप इसे, मैं सिर्फ इसका यूज़ करके दिखा रही हूँ कि आपको बालों से इसका कितना डिस्टेंस रखना है। नाउ सेटिंग एंड ये थर्ड सेटिंग है, तो दूसरी सेटिंग है, बट आप ज़्यादा सेटिंग में यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आपको मैं दिखाती हूँ, इसकी सेटिंग है। अगर आप थर्ड सेटिंग करेंगे तो दूसरी सेटिंग यूज़ आपको यूज़ करना है। अगर इसकी थर्ड सेटिंग कर दूँगी तो इस टाइप से सो फ्रेंड्स, मैंने आपको दोनों गैजेट्स का रिव्यू दे दिया। अगर आपको रिव्यू पसंद आया, मैंने आपको दोनों गैजेट्स का रिव्यू दे दिया। अगर आपको रिव्यू पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना। ओके, सो आज के हमारे दोनों गैजेट्स थे ये। सो फ्रेंड्स, आज के हमारे दोनों गैजेट्स थे ये वाले। हेल्पफुल लगी वीडियो तो वीडियो को और अगर आपको ये हेल्पफुल लगी गैजेट्स तो आप इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से परचेज भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको डेमो दिखा रही हूँ। यहाँ पे मैंने हेयर वॉश कर लिया, और बस ये मेरी छोटी सी टॉवल है हेयर्स के लिए, और मैं इससे टैप टैप करके अपने बालों को सुखा लूँगी। और उसके बाद ड्रायर यूज़ करूँगी। डायरेक्ट ड्रायर यूज़ करने का कोई फ़ायदा नहीं है कि सर से बालों से बिल्कुल पानी टपक रहा हो और हम ड्रायर यूज़ करने लगे टैप टैप करके। ऐसे कई लोग रब करके यूज़ करते हैं, ऐसे कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए टॉवल को। हमेशा हमें टैप कर, पहले मैं भी स्टार्टिंग में जब यूज़ करती थी बहुत बुरी तरीके से बालों को, उससे क्या होता है, बाल इस टाइम ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और बिल्कुल गीले होते हैं, तो टूटने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो आप हमेशा जिस टाइप से मैं बालों को पोंछ रही हूँ उस टाइप से ही हमें सुखाना चाहिए। और बस इसके बाद मैं ड्रायर का यूज़ करूँगी, और आप देखना कि ड्रायर से मिनिमम 15 मिनट्स के अंदर हमारे बाल सारे सूख जाते हैं। और क्या कहते हैं, सर्दियों का टाइम है, सर्दी लगने का काफ़ी ज़्यादा डर रहता है, इसीलिए हमें ड्रायर का यूज़ करना चाहिए। और मोस्टली छोटे बच्चे हों या कोई भी हो, स्कैल्प से दूर रखें, या कभी भी हम भी बड़े भी हो तो स्कैल्प से थोड़ा सा दूर मेंटेन करें डिस्टेंस को। और क्योंकि उससे क्या होता है, हेयर फॉल होने का बहुत ज़्यादा डर सा रहता है। और बस आप फटाफट हेयर ड्रायर से हेल्प से अपने बालों को सुखा सकते हैं, और आप सर्दी से भी बच सकते हैं। तो इसीलिए हेयर ड्रायर काफ़ी ज़रूरतमंद सामान माना जाता है, और काफ़ी ज़्यादा मोस्ट एसेसरी है हमारी हेयर के लिए, जो कि हमारे विंटर्स में बहुत ज़्यादा काम देता है। तो इसीलिए अगर आपको ये ख़रीदना हो, परचेज़ करना हो, तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी, आप वहाँ जाके इसे परचेज़ कर सकते हैं। मैंने इसे इस टाइम परचेज़ करा था, मुझे 250 रुपीज़ का मिला था, बट मुझे इस टाइम का प्राइस नहीं पता है कि ये कितने का है, बट मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके इसे ज़रूर खरीद सकते हैं। और बस यहाँ पे मैंने धीरे करके मैंने क्लिप को एडिट कर दिया, और ये देखिए सारे बाल मैंने सुखा लिए हैं, और इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं हो, और बस इजी फ्री होके हम आराम से कहीं भी घूम सकते हैं। और जब हल्के गीले गीले बाल होते हैं उससे सर्दी रखने का ना और जुकाम वगैरह होने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो बस अब बालों से मैंने खेलना शुरू कर दिया, और फटाफट मेरे बाल सूख कर रेडी हैं। आप चाहे कोई भी हेयर स्टाइलिंग कर सकते हैं, चोटी बना सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, एनीवे जो आप करें। सो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रिव्यू के साथ और नई वीडियो के साथ। बाय बाय।